नमस्कार, नर्मदा की पुकार में आपका स्वागत है। आइए रुक करते हैं खबरों की तरफ। आप खबर सिवनी जिले के लखनादौन से। कोरोना संक्रमण की रोकथाम हेतु जिला स्तरीय क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी की बैठक में लिए गए निर्णय अनुसार जन जागरूकता हेतु प्रदेश के प्रत्येक गांव, नगर, शहर में दिनांक 23/3/2021 को सुबह 11 बजे पेट्रोल पंप चौराहे लखनादौन में श्रीमान सहायक आयुक्त महोदय की उपस्थिति में सायरन बजाकर संदेश दिया गया कि सभी शासन के निर्देश अनुसार गाइडलाइनों का पालन करें एवं मास्क वितरण कर संदेश दिया गया। सिवनी से नर्मदा की पुकार के लिए राकेश यादव की रिपोर्ट।